हाँ भैया अभी सूर्या चलो हमारे पास ऐसा निकाल को गाड़ी सेकंड हैंड ना मिल। आगे जाओ। पंचर होगा तो डायरेक्ट हवा निकल जाता है ना। ट्यूबलेस टायर नहीं ना है इसमें, उसमें ट्यूबलेस टायर है। इसलिए हुआ है क्योंकि गाड़ी लगा हुआ था पहले से, समझा। तो चलो अब सीट भी गर्म हो गया। तो कितना तक बोल रहा हूँ तो ना। कितना 90,000। 90,000 मार देते यार। 90,000 की गाड़ी है वो सेकेंड हैंड। 45,000 में चला काटा टोली फ्लाई ओवर के नीचे। हाँ तो का गाड़ी का लाइन लगल है, यूट्यूब पर बताता है उतना, नहीं देखा है। फाइनली हम लोग हवा हुआ लेने के बाद निकल चुके हैं गाइस। तो रास्ता है जहाँ से हम लोग अभी निकलेंगे, देख सकते हो, सबको दिखा दिया मैंने। यहाँ से रांची कितना दूर है आप लोग देख ही सकते हो। तो बने रहिए हमारे साथ इस ब्लॉग में। जगह को भी बताइएगा। ओ सॉरी, ये पार हो गया, गाड़ी ज़्यादा भाई में चल गया भाई। हाँ